तो दोस्तों क्या हाल है। और बढ़िया है। मैं जा रहा हूँ पोकलैंड नोट करने। तो समुद्र साइड का लोकेशन देखिए कितना अच्छा कितना खूबसूरत है। तो सामने देखिए जिद्दा टावर का काम चालू हो भैया जी जहाँ से लोडिंग करना फाइनली पहुँच गया हूँ। तो खुद मैं चढ़कर लोडिंग करा रहा हूँ पोकलैंड को। तो लोड कराने के बाद मैं उतर गया हूँ। तो उसके बाद पोकलैंड खुद अपना पीछे का डाला वाला बंद कर दिया। तो मैं चैन में फंसा कर वहाँ फाइनली इधर से मैं लोड करके निकल गया हूँ। तो सीधा हम समुद्र साइड पे पहुँच गए हैं। तो इधर देखिए हम सामने का लोकेशन दिखा रहे हैं। तो पोकलैंड वाले भाई साहब अपने खुद पोकलैंड उतर रहे हैं। मैं लाखों झटका दिया तो धीरे धीरे अपना पोकलैंड उतर गया है। तो शाम को छुट्टी हो गया तो सीधा बस में बैठ कर हम लोग निकल गए।